ओ पेटीएम में ना आपकी कंपनी में ना हमारी भाभी काम करती है, बिंदु भाभी। वो जो बोलते हैं ना कि धारक को 50 रुपए प्राप्त हुए, वो बोलती है वो। हाँ। धारक को 100 रुपए प्राप्त हुए, धारक को 200 रुपए प्राप्त हुए। तो दिन में तो ठीक है, रात में मत करवाओ उनसे। रात में मत कराओ, क्योंकि क्या है 12 बजे बेचारी खाना बनाते हुए बोल रही है धारक को 300 रुपए प्राप्त हुए। उसमें क्या, धारक को तो 300 रुपए प्राप्त हो रहे हैं, हमारे भैया को भाभी प्राप्त नहीं हो रही है। समझ गया। दादी को पोता प्राप्त नहीं हो रहा, मुझे भतीजा प्राप्त नहीं हो रहा।